नमस्कार, मैं नियाज खान और आप देख रहे हैं द हेल्थ केयर टुडे। जैसा कि हम जानते हैं कि कैंसर एक जानलेवा बीमारी है। अगर समय पर इसका इलाज ना कराया गया तो इससे जान जाने का खतरा बढ़ जाता है। आज हम आपको फेफड़ों का कैंसर के बारे में बताने जा रहे हैं। जी हाँ, फेफड़ों का कैंसर एक ऐसा कैंसर है जो हर साल कई लोगों के मौत का कारण बनता है। आपको ये जानकर हैरानी होगी कि कई देशों में फेफड़ों के कैंसर से मरने वाली महिलाओं की संख्या ब्रेस्ट कैंसर से मरने वाली महिलाओं से बहुत ज़्यादा है। आइए जानते हैं क्या है फेफड़ों के कैंसर का लक्षण। अगर किसी व्यक्ति को अक्सर खांसी रहती है जो लाख घरेलू उपचार से ठीक होने का नाम ही नहीं ले रही हो, या साधारण डॉक्टर की दवाइयां भी जिस पर बेअसर हों, तो उस व्यक्ति को किसी विशेषज्ञ को दिखाना चाहिए, क्योंकि ये किसी गंभीर बीमारी या कैंसर होने का लक्षण हो सकता है। इसके अलावा सीने में दर्द या पीड़ा होने की शिकायत भी कई बार फेफड़ों के कैंसर के लक्षण के रूप में देखी गई है। इस तरह का दर्द काफी देर या कई दिनों तक रहता है और काफी पीड़ादायक भी होता है। फेफड़ों में जब ट्यूमर फैल जाते हैं तो सांस लेने में तकलीफ होने लगती है और घुटन महसूस होती है। सांस लेने में घुटन जैसा महसूस होना भी फेफड़ों के कैंसर का लक्षण हो सकता है। इसके अलावा गले में अक्सर खराश रहना, घरघराहट या गला बैठना भी कैंसर होने का संकेत देते हैं। हालांकि ये लक्षण तब भी हो सकते हैं जब आपके फेफड़ों में किसी प्रकार की सूजन हो। अगर किसी व्यक्ति को खांसते वक्त खांसी के साथ खून निकलता है तो उस व्यक्ति के लिए यह चिंता की बात हो सकती है, क्योंकि कई मामलों में ये फेफड़ों का कैंसर का लक्षण होता है। अगर आपकी श्वसन प्रणाली में अक्सर संक्रमण रहता है, जैसे ब्रोंकाइटिस या निमोनिया का होना, तो ये भी फेफड़ों के कैंसर होने का संकेत देते हैं। तो देखा आपने किस तरह थोड़ी सी भी लापरवाही आपको फेफड़ों के कैंसर का शिकार बना सकती है। इसलिए अगर आप कैंसर के किसी भी लक्षण का शिकार हैं तो फौरन डॉक्टर से संपर्क करें, क्योंकि समय पर इलाज करा के आप अपनी ज़िंदगी बचा सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही। हेल्थ से जुड़ी तमाम खबरों के लिए सब्सक्राइब करें द हेल्थ केयर टुडे। हम रखें आपका ख्याल।